जब नया नया प्यार होता है तो लड़की दिन भर कॉल या मैसेज पर बातें करती, फिर धीरे धीरे लड़की का मन भर जाता है, फिर वही लड़की कॉल तक नहीं उठाती, ऑनलाइन आने पर भी मैसेज सीन नहीं करती। इसीलिए लड़के हो तो प्यार व्यार के चक्कर में मत रहो, अपने करियर पर ध्यान दो। अपने उस जाटू दोस्त को भी शेयर करो जो हमेशा लड़कियों के पीछे पागल रहता है। और हाँ, अब आपके पास दो ऑप्शन हैं, या तो आप इस रील को स्क्रॉल करके चले जाएं, अब हम एक दूसरे को कभी नहीं मिलेंगे, और सेकंड हमें फॉलो कर लें, पूरी लाइफ चेंज कर दूंगा।